हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेडिसिन रिव्यू टिप्स यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में सिनारियल ड्रॉप के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले। सिनारियल ड्रॉप का मेनली यूज सर्दी बुखार की समस्या दूर करने में किया जाता है। यह एक पीडियाट्रिक ड्रॉप है, इसे केवल बच्चों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वेल फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटे से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही हेल्थ और मेडिसिन से जुड़े वीडियो लाते रहता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। थेमिस फार्मास्यूटिकल कंपनी का ये 15 ml का ड्रॉप आपको मेडिकल स्टोर पर 52 रुपीज में मिल जाएगा। दोस्तों, बताई गई कीमत समय के साथ कम या ज्यादा हो सकती है। बात करते इस ड्रॉप में मौजूद कंटेंट के बारे में। सिनारियल ड्रॉप में पैरासीटामोल IP 125 mg, फेनोलिफ्रिन HCl IP 2.5 mg, क्लोफेरेनामाइन मेल्टेड IP 1 mg यह कंटेंट समाविष्ट है। दोस्तों, यह सब कंटेंट इस ड्रॉप के ईच ml मतलब 1 ml में समाविष्ट है। बात करते हैं इस ड्रॉप के यूजेस के बारे में। डॉक्टर इसे किन किन समस्याओं में इस्तेमाल करते हैं। इस ड्रॉप का मेनली यूज सर्दी बुखार की समस्या दूर करने में यूज किया जाता है। इसे गले में खराश होने की समस्या दूर करने में, नाक बहने की समस्या दूर करने में, छींक आने की समस्या, शरीर में दर्द, बंद नाक होने की समस्या, सिर दर्द, सर्दी जुकाम की समस्या, इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए डॉक्टर इस ड्रॉप का यूज करते हैं। उस ड्रॉप के अन्य यूज जानने के लिए आप अपने डॉक्टर या फार्मेसी से संपर्क कर सकते हैं। आपके डॉक्टर उनके अनुभव से इस ड्रॉप का इस्तेमाल अन्य समस्याओं को दूर करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। बात करते इस ड्रॉप के डोसेस के बारे में। आप अपने बच्चों की समस्या अपने डॉक्टर को बताकर उनसे इसका डोज निश्चित कर ले। याद रखें दोस्तों, इस ड्रॉप का डोज आपके बच्चे की उम्र और वजन पर निर्धारित रहता है, इसलिए आप इस ड्रॉप का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की सलाह से ही करें। 1 से 2 साल के बच्चों को आप ये ड्रॉप 0.4 ml से लेके 0.8 ml तक दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। साइड इफेक्ट इस ड्रॉप के इस्तेमाल से होने वाले दुष्परिणाम। यदि आपके बच्चों को इस ड्रॉप में मौजूद किसी कंटेंट से एलर्जी है तो उन्हें बताया कि कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि उन्हें बताया कि कुछ साइड इफेक्ट महसूस हो तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इस ड्रॉप के इस्तेमाल से आपके बच्चों को दस्त, मितली, उल्टी, नींद आना, सिर दर्द, चक्कर आना ये कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। प्रिकॉशन इस ड्रॉप को यूज करते समय सावधानियां। अगर आप अपने बच्चों को पहले से कोई अन्य मेडिसिन, ड्रॉप, सिरप दे रहे हो तो उसकी सूचना अपने डॉक्टर को अवश्य दें। इस वजह से इस ड्रॉप का ड्रग इंटरेक्शन या ओवरडोज होने की संभावना कम होती है। इस ड्रॉप का यूज लगातार ज़्यादा दिनों तक अपने मन से न करें। जब तक आपके डॉक्टर ने इसे यूज करने को कहा है तब तक ही यूज करें। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और मेडिसिन रिव्यू टिप्स यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर आपको हमेशा मेडिसिन टिप्स मिलते रहेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।